आज हम जानेंगे कैसे हम न्यूबॉर्न बेबी को बर्प करा सकते हैं या डकार दिला सकते हैं। सबसे पहला तरीका है, बेबी को अपनी लैप पर बिठाइए और उसी पोजीशन में नीचे से ऊपर की तरफ टैप टैप कीजिए। सेकंड इज़, आप बेबी को अपने शोल्डर पे रेस्ट दिला सकते हैं फॉर 10 टू 15 मिनट्स। मेक श्योर कि उसकी जो चिन है वो आपके शोल्डर के सपोर्ट में रहे और फिर आप नीचे से ऊपर की तरफ रब कीजिए या टैप टैप कीजिए। थर्ड इज़ 8, मेक अ 8। ये भी एक काफ़ी अच्छा तरीका है। ऐसी और वीडियोस के लिए और बच्चों से जुड़ी जानकारी के लिए आप लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच।